तो दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं 5 अक्टूबर 2022 को WHO ने 4 कफ सिरप पर रेड अलर्ट जारी करा है। ये कफ सिरप अपनी इंडिया की मैन्युफैक्चर है। इन कफ सिरप का नाम है प्रोमिथाज़ाइन ओरल सॉल्यूशन, बेकॉफ बेबी कफ सिरप, कोफैक्स मेलन बेबी कफ सिरप एंड मैग्रेप एंड कोल्ड बेबी सिरप। WHO ने खुद कहा है कि इन कफ सिरप में कंटामिनेंट्स पाए गए जो कि क्यूट किडनी इंजरी से लिंक्ड है, जिससे 66 बच्चों की मौत कामले में होने की खबर सामने आई है। आपसे भी अनुरोध है कि इन कफ सिरप को अभी ना खरीदें अगले आदेश तक। ऐसे जानकारी जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।